अस्सलाम माय यूट्यूब फ्रेंड, वेलकम बैक माय चैनल इन अदर व्लॉग। जैसे कि मेरे चैनल का नाम है सिद्रा यूएसए। तो आज के व्लॉग में यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आपको पता है कि जो हमारे पास में जो ना वो बिल्डिंग है, तो वो आपको पता है कि 4 मंजिल की जो ना बिल्डिंग बनी पड़ी है। तो वो मैं आज आपको दिखाऊंगा और मेरे हिसाब से ये बिल्डिंग आपको अच्छी लगेगी। और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो हमारे चैनल पे लाइक और सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को ऑन आपने लाजमी कर लेना है। बाकी फ्रेंड्स, मैं आपको बता चलूँ कि ये आपको पता है कि जो चीज़ें होती है तो वो हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं और आपको सारा कुछ जो ना वो बताते हैं। तो फ्रेंड्स, और मैं आपको बता चलूँ कि यहाँ पे जो ना वो क्या आपको पता है कि जगह का हिसाब है और पोर्शन वगैरह जो ना वो कैसे बने पड़े हैं, तो वो हमें आपको पता है कि थोड़ा आइडिया है, तो वो हम आपके साथ जो ना वो शेयर करेंगे। तो अभी हम आपको पता है कि चलते हैं बैग पे, तो आपको सारा कुछ जो ना वो दिखाते हैं, तो बस आप रेडी हो जाएं। जैसे कि फ्रेंड, यहाँ पे सामने में आपको एक जो ना वो बिल्डिंग हमारे पास जो है सामने, तो वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये आपको बिल्डिंग जो ना कैसी लग रही है, तो मेरे हिसाब से आपको बिल्डिंग ये जो ना बहुत ही अच्छी लग रही होगी। तो ये आपको पता है कि बिल्डिंग का जो सिस्टम है, तो यहाँ पे वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप सारी जो ना वो बिल्डिंग देख सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको ज़रूर जो ना उसका अभी सिस्टम मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपको ऐसे जो ना समझ में नहीं आएगा कि इसका क्या आपको पता है कि सिस्टम है। तो फ्रेंड्स, ये जैसे कि मैं आपको बताना चलूँ कि इसका सिस्टम ये है कि जैसे कि हम आपको बताएं, यहाँ पे इसका पोर्शन वगैरह का सिस्टम है। तो जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो ये इसका जो है पोर्शन का सिस्टम है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे ये जनाब वो आप देख सकते हैं, ये कमरे वगैरह हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ और इसका डिज़ाइन भी आप देख सकते हैं। तो ज़रूर मेरे हिसाब से आपको ये अच्छा लग रहा होगा इसका डिज़ाइन। तो ये फ्रेंड्स, आपको पता है कि होती है जो चीज़ें यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं। और जैसे कि यहाँ पे आपको मैं दिखा चलूँ कि ये जो ना वो जो आप देख रहे हैं सामने, ये जो ना वो इसकी जो ना वो 3 मंजिल की ये जगह है। तो वो आप देख सकते हैं। और जो ऊपर आप देख रहे हैं वो है 4 मंजिल। तो 4 मंजिल में जगह नहीं बनी हुई, तो इसको आपको पता है कि दीवार वगैरह उन्होंने जो ना वो फेरी हुई है। तो बाकी आप ये जगह का सारा जो ना वो देख सकते हैं, ये लोग वगैरह जो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, ये मेरे हिसाब से आपको ज़रूर जो है ना वो अच्छा लगा होगा जगह का सिस्टम वगैरह। तो ये आपने देखा। तो फ्रेंड्स, अभी हमें तो इजाज़त, क्योंकि आपको पता है कि हम मिलते हैं एक न्यू व्लॉग के साथ। अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।